हैदराबाद में कार की मरम्मत के दौरान दिल का दौरा पड़ने से मैकेनिक की मौत हो गई। ये वाकया शहर के वनस्थलीपुरम इलाके के एक शोरूम में पेश आया। इस मैकेनिक की शिनाख्त छत्तीस जंगारेड्डी के तौर पर की गई है, जो कार की मरम्मत का काम कर रहा था कि अचानक दिल का दौरा पड़ा, जिसके नतीजे में वो गिर पड़ा। उसके साथियों ने उसको फौरी तौर पर हॉस्पिटल मुंतकिल किया, ताहम उसका मुआयना करने के बाद डॉक्टर्स ने उसे मुर्दा करार दिया।